लिया टेंडर है बात करना उनसे ना उनके घर शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। कहाँ भागे? लिया टेंडर है बात करना उनसे ना उनके घर को गाड़ी है उनका लेके बस हवा निकल गई। तेल लगा के अरे हमारे में तेरे बाप को मत सिखा, चल। अरे कहना क्या चाहते हो? तुझे हाथ पकड़ के घुमाऊं तू गोल गोल घूम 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 बेबी शाकाला का बूम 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 शाकाला का बूम बूम। अबे साले, जो माफ करना, मैं जो उससे मैं इधर उधर निकल जाता हूँ। दर कैसी अपमानजनक बातें कर रहा लौटा, ये अश्लील है ये लोड़ा। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अरे कहना क्या चाहते हो? समझ रहे हो, समझ रहे हो, समझ रहे हो ना? भाई प्यार क्या होता है? प्यार कुछ नहीं होता, धोखेबाज होता है। अच्छा, हमको सिखा रिया है। आप क्या मानते हैं, मतलब कभी किसी से प्यार हुआ है? हाँ हुआ था। किससे? अब नाम तो बता सकता। अच्छा, गर्लफ्रेंड थी? नहीं बता दूंगा। वो एक राहुल था। राहुल था, एक बॉयफ्रेंड था। अच्छा, बॉयफ्रेंड था। हाँ, और एक गर्लफ्रेंड था, एक संदीप था, वो मेरा भी बॉयफ्रेंड था। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। और एक पूजा थी ना, वो गर्लफ्रेंड थी। हाँ, और एक नमिता नाम की लड़की थी। भाई मेरा गांव में ना 2-3 लड़की से प्यार हुआ। एक खुशबू तारा थी। क्या करूँ यार, प्यार बहुत सारे लोगों से हो सकता है। के सामने एक बड़ा सा रेड बटन है। हाँ, है। दबा दिया, आगे बोलो। तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौटे दिख जाना चाहिए। गाइस, मैं अब बस आप लोगों से एक निवेदन करना चाहूंगा, प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका सपोर्ट मेरे लिए बहुत बड़ा मोटिवेशन है। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार, तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो